बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर फाइन। क्लास 8, सब्जेक्ट इंग्लिश, टॉपिक कॉम्प्रिहेंशन, लेटर ट्रांसलेशन एक्सरसाइज। हाउ डिड ही गेट इन टू द फ्लॉक? ही पुट ऑन द स्किन ऑफ शीप एंड वेंट इन टू द फ्लॉक अनचेक्ड। हु वॉज द शेफर्ड वरीड? द शेफर्ड वॉज वरीड एज द नंबर ऑफ शीप बिगेन टू फॉल एवरी डे। डिड ही फाइंड आउट द थीफ? नो, ही डिड नॉट फाइंड आउट द थीफ। कॉम्प्रिहेंशन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 1, रीड द फ्लोइंग पैसेज एंड आंसर द पर्सन्स। क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट हैपन टू द थर्स्टी फॉक्स? Answer, the thirsty fox slipped and fell into the well. Question number 2, who passed by the well just then? Answer, a goat passed by the well just then. Question number 3, why did the goat do? Answer, the goat looked into the well. Question, what did the goat say to the fox? Answer, the goat said to the fox, what are you doing here, uncle? Question, what did the fox say in reply? Answer, the fox said in reply, I am enjoying a swim as it is very pleasant down here. Question, why did the goat jump into the well? The goat jumped into the well as she was taken in by the cunning fox. Comprehension exercise number 3 from textbook. Read the following passage and answer the following. Question number 1, what was the stage doing? The stag was drinking water. Next question, what did he see in the water? Answer, he saw his reflection. Question, why was he pleased? Answer, he was pleased to see his beautiful horns. Question, what made him sad? Answer, his thin legs made him sad. Next question, why did he run? He ran for his life. Question, how did the legs help him? His legs helped him to run fast. Exercise number 4, read the following passage and answer the following. Question number 1, by whom had Robert Bruce been defeated many times? King Robert Bruce had been defeated by English army many times. Question, where did he hide himself? Answer, he hid himself in a cave. Question, what did he see in the cave? Answer, he saw a spider trying to reach its cobweb up in the ceiling of the cave. Question, after how many attempts did the spider succeed? Answer, the spider succeeded after making 9 attempts. Question, what lesson did King Bruce learn from the spider? Answer, King Bruce learned the lesson, try again till you succeed. Passage number 5 from textbook. Read the following passage and answer the following. Question number 1, who lived for 3 years in the valley? Answer, the master and all his relatives lived in the valley. Question, who joined the master and his relatives? Answer, many of the Muslims joined them. Question, what did the Meccans do? The Meccans out of the supplies of food and drink to Banu Hashim. Question, how did the Banu Hashim live? Answer, they lived on the leaves and roots of the trees. Question, what was the condition of the children? Answer, the condition of the children was pitiable. Question, who took pity on Banu Hashim? Answer, some kind-hearted Meccans leaders took pity on them. Letters. Letter number 1 from textbook. Dear mother, I received your letter yesterday. I am glad to know that you are fine. I was running a temperature due to a bad throat, but it was temporary ailment. I have recovered now. You need not worry about my health. I am perfectly alright. I am taking good care of my diet and exercise regularly. I hope that after these assurances, you will stop worrying about me. Pay my regards to all home. Your affectionately. Letter number 2 from textbook composition and
कंप्रिहेंशन. राइट अ लेटर टू योर फादर आस्किंग हिम अबाउट द हेल्थ ऑफ योर मदर. फ्रॉम अलीस लेटर आई हैव कम टू नो दैट मदर इज सफरिंग फ्रॉम हाई ब्लड प्रेशर. आई एम रियली वरीड अबाउट हर. आई होप दैट शी इज टेकिंग प्रिकॉशनरी मेजर्स टू ब्रिंग इट टू नॉर्मल. प्लीज आस्क हर टू टेक हर मेडिसिन रेगुलरली एंड इन्फॉर्म मी अबाउट हर प्रेजेंट कंडीशन एज अर्ली एज पॉसिबल. एंशियसली वेटिंग फॉर योर रिप्लाई. योर अफेक्शनेटली एक्स वाई सी. राइट अ लेटर टू योर सिस्टर कॉन्ग्रेचुलेटिंग हर ऑन हर सक्सेस इन एग्जाम. Your letter brought me happy news of your excellent result in the final examination of class 9. I am very happy to learn that you have stood first in your class and maintained your position. I am very proud of you. You have always been a hard working student and I hope you will work even harder next year, for the competition will be quite hard. Accept my heartiest congratulations on your success. Pay my compliments to Naila and other friends. Your affectionately, XY. Next translation exercise from your textbook. Exercise from your textbook. हमारे बाग में बहुत से आम के दरख्त हैं. There were many mango trees in our garden. हाल में कितने उम्मीदवार थे. How many candidates were there in the hall? दफ्तर में चपरासी क्यों नहीं. Why is there no peon in the office? क्या डाकिये के थैले में चिट्ठियाँ ना थी. Were there no letters in the postman's bag? क्या जग में थोड़ा सा दूध है. Is there a little milk in the jug? आज मतला अभर आलूद है. It is cloudy today. क्या बाहर तेज हवा चल रही है. Is it blowing hard outside? कल मौसम बड़ा सुहाना था. इट इज़ वेरी प्लीजेंट यस्टरडे. पर्चा हल करने में तकरीबन 3 घंटे लगेंगे. इट विल टेक अबाउट 3 आवर्स टू सॉल्व द पेपर. अब पछताए क्या हो जब चिड़ियाँ चुग गई खेत. इट इज़ यूजलेस टू क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क. ये सफ़ेद जूट है. इट इज़ अ वाइट लाइन. मेरा ही भाई था जिसने इनाम हासिल किया. इट वॉज माई ब्रदर हु गोट द प्राइज. हवाई अड्डा पर कितने हवाई जहाज थे. हाउ मैनी प्लेन्स वर देयर एट द एयरपोर्ट. सड़क के किनारे कोई दरख्त ना था. देर इज नो ट्री अलोंग द रोड. एक्सरसाइज नंबर 3 फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक. हम सब मुसलमान हैं. वी आर ऑल मुस्लिम्स. अहमद दलेर सिपाही है. अहमद इज अ बोल्ड सोल्जर. कुत्ता और घोड़ा वफादार जानवर हैं. The dog and horse are faithful animals. हर पाकिस्तानी मुहिब्बे वतन है. Every Pakistani is a patriot. वो मुअज़्ज़ज़ शहरी थे. They were respectable citizens. लाहौर बागात के लिए मशहूर है. लाहौर is famous for gardens. क्या वो कल बीमार था. Was he ill yesterday? आज बहुत से तालिबे इल्म क्यों गैर हाजिर हैं. Why are many students absent today? तुम्हारी टीम के खिलाड़ी कहाँ हैं. Where are the players of your team? क्या अमीर आदमी गरीबों पर मेहरबान था. Was the rich man kind to poor? वो आपका क्या लगता है. What is he to you? एक दर्जन अंडे खराब थे. 1 dozen eggs were rotten. क्या सब सवाल आसान थे. Were all the questions easy? ये खिलौना खूबसूरत ना था. This toy was not beautiful. टीपू सुल्तान आदिल हुक्मरान था. टीपू सुल्तान was a just ruler. नेक्स्ट एक्सरसाइज नंबर 5 फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक. लड़कों के पास चंद किताबें हैं. द बॉयज हैव फ्यू बुक्स. मेरे बटुए में कुछ नहीं. आई हैव नथिंग इन माई पर्स. कुत्ते के गले में खूबसूरत पट्टा है. द डॉग हैज ब्यूटीफुल कॉलर राउंड इट्स नेक. हमारे पास गैर मुल्की रेडियो स्टेट है. वी हैव फॉरन रेडियो सेट. तुम्हारे पास कलम क्यों नहीं है. वाई हैव यू नो पेन. क्या हिरन की 4 टांगे नहीं होती. हैज डियर नॉट 4 लेग्स. औरतों के पास जेवर नहीं है. दीज वुमेन हैव नो ऑर्नामेंट्स. इस गरीब लड़के के पास जूता नहीं है. दिस पुअर बॉय हैज नो शूज. क्या तुम्हारे दोस्त के पास घड़ी नहीं है. हैज योर फ्रेंड नो वॉच.
हमारे पास नया मकान है। वी हैव अ न्यू हाउस। अमीर आदमी बड़ा बाग रखता है। द रिच मैन हैज अ बिग ऑर्चर्ड। क्या आपके पास लाइसेंस है? हैव यू अ लाइसेंस? क्या भड़ई के पास आरी नहीं है? हैज योर कारपेंटर नो सा? लोहार के पास है थोड़ा नहीं है। द ब्लैक स्मिथ हैज नो हैमर। क्या मुसाफिरों के पास सामान नहीं है? हैव द पैसेंजर्स नो लगेज? क्या तोता सुर्ख चोंच नहीं रखता? हैज द पैरट नो रेड बीक? नेक्स्ट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज नंबर 6 फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक। किसान के पास दरांती ना थी। द फार्मर हैड नो सिकल। तुम्हारे भाई के पास पिस्तौल ना था। योर ब्रदर हैड नो पिस्टल। हमारा नौकर बंदूक का लाइसेंस नहीं रखता। आवर सर्वेंट हैड नो गन लाइसेंस। इनके पास एक नया हिल था। दे हैड अ न्यू क्लब। अंधे फकीर के पास लैम्प क्यों था? वाई हैड द ब्लाइंड बैगर अ लैम्प? क्या घोड़ा लगाम और जीन रखता था? हैड द हॉर्स अ ब्राइडल अ ब्रिडल एंड अ सैडल? नन्नी के पास एक अजीब गुड़िया थी। नन्नी हैड अ स्ट्रॉन्ग हैज अ स्ट्रेंज डोल। असगर के पास कितने लट्टू थे? हाउ मैनी टॉप्स हैड असगर? हमारे पास कोई शिकारी कुत्ता ना था। वी हैड नो हाउंड। क्या इस शहर का घंटा घर था? हैड द सिटी अ क्लॉक टावर? इस दरिया पर पुल क्यों ना था? वाई हैड दिस रिवर नो ब्रिज? सिपाही वर्दी क्यों नहीं रखता? वाई हैड द सोल्जर नो यूनिफॉर्म? गार्ड के पास दो झंडियाँ थी। द गार्ड हैड टू फ्लैग्स। खिलाड़ियों के पास सामान ना था। द प्लेयर्स हैड नो किट। क्या इस गाय के सींग ना थे? हैड दैट काउ नो हॉर्न्स? क्या जहाज में कोई मुसाफिर ना था? हैड द एरोप्लेन नो पैसेंजर? आपके मकान का ताला ना था। योर हाउस हैड नो लॉक। मेरे साइकिल के साथ घंटी थी। माई बाई साइकिल हैड अ बेल। स्कूल का चपरासी ना था। द स्कूल हैड नो पियन। स्कूल के दफ्तर में कायदे आजम की बड़ी तस्वीर थी। द ऑफिस ऑफ द स्कूल हैड अ बिग पोर्ट्रेट ऑफ द कायदे आजम। थैंक यू स्टूडेंट्स।